तो दोस्तों आज हमारे पास ये ड्यूक 200 इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम बता देता हूँ आप क्या चीज़ एक प्रॉब्लम आ रही है। जैसे हम इस गाड़ी को स्टार्ट करके फर्स्ट गियर डाल रहे हैं तो इसमें गाड़ी में फर्स्ट गियर डालते ही व्हील घूमना चाहिए रियर वाला। तो दोस्तों इसका व्हील नहीं घूम रहा है, मैं क्लच भी छोड़ दे रहा हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ऐसे इसको घुमा रहे हैं तो इसका व्हील नहीं घूम रहा है। तो वाला कवर खोलते हैं, वो करते हैं ओपन, फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फ्रंट वाला स्पॉकेट ओपन हो चुका है और जो इसकी आउटपुट शाफ्ट है वो घूम रही है और इंजन घूम रहा है और अपना ये स्पॉकेट नहीं घूम रहा है। तो दोस्तों अगर ऐसी प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका फटाफट करना पड़ेगा इंजन ओपन। तो दोस्तों देख सकते हैं इंजन हो चुका डाउन। आपको मैं इसकी फ्रंट वाली स्पॉकेट वाली शाफ्ट दिखाता हूँ। तो इसके देख सकते हैं बिल्कुल थ्रेड बिल्कुल कट गए हैं। तो इसी वजह से क्या हो रहा था, इसका जो फ्रंट वाला स्पॉकेट होता है तो वो घूम नहीं रहा था। तो इसी वजह से इस गाड़ी में दिक्कत आ रही थी। तो दोस्तों गियर बक्सा ओपन हो चुका है और आप इसके थ्रेड देख सकते हैं बिल्कुल गोल हो चुके हैं। और बाकी इसके मैं गियर अलग करता हूँ। और ये रही इनपुट और वो आउटपुट हुई। तो दोस्तों ये रही नई शाफ्ट और जिसकी एमआरपी 400 कुछ रुपए है और एक 500 रुपए के आइटम के चक्कर में पूरा इंजन खोलना पड़ा। तो दोस्तों अगर आप भी नहीं चाहते हैं कि हमारी गाड़ी का भी इंजन ना खोले, दोस्तों 2-3 चीजों को आपने फॉलो करना होगा। आप टाइम से जिसका जो पॉकेट में कोई भी आवाज आती है फ्रंट वाले में तो उसको जरूर चेक करें। बाकी दोस्तों देख सकते हैं मैंने इंजन वगैरह फ्लैश कर दिया, बढ़िया करके क्लीन हो चुका है। गियर बक्सा ये रहा, बाकी ये चीजें आइटम है। बाकी ये ब्लॉक किट हमारी पुरानी डलेगी, इसके अंदर हमने पिस्टन को क्लीन कर दिया बढ़िया करके, वो सामने रखा है। बाकी दोस्तों मैं फटाफट करता हूँ फिटिंग चालू, फिर दिखाता हूँ आपको। वीडियो को मिलते हैं एंड में। तो दोस्तों लास्ट में हम बताएंगे कि इस चीज से हम कैसे बच सकते हैं। बाकी गेम शाफ्ट वगैरह चेक कर सकते हैं। और बाकी ये पूरा पिस्टन जो हमने पुराना है इसका बढ़िया करके क्लीन कर दिया, इसमें हम कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, इसमें रिंग लगा देंगे। तो दोस्तों अब इसकी करते हैं फिटिंग चालू, फिर मिलते हैं वीडियो के एंड में।
गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट और आप देख सकते हैं तो भी कहीं से लीकेज नहीं है, कहीं से कुछ नहीं है। मैं यहाँ से भी दिखा देता हूँ। और गाड़ी मैंने कम से कम 10 किलोमीटर चला चुका हूँ और बढ़िया चल रही है, एकदम स्मूथ, कोई दिक्कत नहीं है। आउटपुट शाफ्ट खराब हो गई थी, उसका रीजन यही रहा कि ये टाइम से जब हमारी गाड़ी के अंदर चैन की किसी चीज की भी प्रॉब्लम आती है तो हम क्या करते हैं, उसको चलाते रहते हैं। उसमें फ्रंट स्पॉकेट की प्रॉब्लम थी, उसमें प्ले आ गई थी तो आवाज कट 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 भाई ने ऐसे चलाते रहे। तो फिर उसके बाद लोकल वाला आगे वाला स्पॉकेट डाल देते ना, इसमें जेन्युइन नहीं डालता, तो उसकी वजह से के अंदर प्रॉब्लम आएगी और उसने शाफ्ट को खराब कर दिया। तो आगे भी दिखाता हूँ क्योंकि गियर बक्से का काम करा, तो गियर भी दिखाता हूँ आपको। ये है गाड़ी। देखो पहले क्या हो रहा था, मैं जैसे गियर डालता था और क्लच छोड़ भी दे रहा था तो गाड़ी आगे बढ़ नहीं रही थी। देखो बंद हो जाएगी। चलो मैं अभी फिलहाल गियर डाल के दिखाता हूँ इसके सारे।